फ्रेंड्स, आज हमने आपके सामने खांसी के एक असरदार दवा कॉफ सॉल्यूशन डी के बारे में वीडियो लाए हैं। ये जो कॉफ सॉल्यूशन डी है, इसमें आपको लिखा है ड्राई कॉफ, कोल्ड, सोर थ्रोट, ये सब बीमारी के बारे में इसका यूजेस लिखा हुआ है। ये एक अल्कोहल फ्री एंड कोडेन फ्री मेडिसिन है। ये जो प्रोडक्ट है, इसको बनाता है बायोएल फॉर्मुलेशन नाम का एक कंपनी। लेकिन इस प्रोडक्ट का जो ब्रांड है, ये ब्रांड का ओनर है अपोलो हेल्थ कंपनी लिमिटेड। ये अपोलो हॉस्पिटल के बारे में आप सभी को पता होगा। ये अपोलो हॉस्पिटल इंडिया के एक फेमस ग्रुप है। तो इस प्रोडक्ट में देखिए, ये अपोलो हॉस्पिटल का ये लोगो और ये यहाँ में लिखा है अपोलो फार्मेसी। तो एक अपोलो हॉस्पिटल का जो ग्रुप है वो एक रिलायबल है, और ये जो अपोलो हेल्थ केयर कंपनी लिमिटेड है, उसको भी आप रिलाई कर सकते हो। तो ये एक जेन्युइन प्रोडक्ट है और इसका असर भी बहुत ही अच्छा है। तो मैं खुद भी इसको यूज़ करके देखा हूँ। ये एक बहुत असरदार दवा है और ये 100 ml का ये पैक है। लेकिन इसका जो प्राइस है, वो प्राइस के लिए मैंने ये वीडियो लाया है, क्योंकि इस मेडिसिन का सेम कॉम्बिनेशन का जितना भी मेडिसिन है, ये सभी का प्राइस इससे डबल है। इसका प्राइस है वो 68 रुपीज़ 100 ml का। लेकिन बाकी जितना मेडिसिन आपको मार्केट में मिलेगा, ज़्यादातर मेडिसिन का प्राइस इससे डबल होगा मार्केट में। वो भी आपको डिटेल्स में मैं बताऊंगा। लेकिन इसका जो कॉम्बिनेशन है, इसके बारे में थोड़ा आपको जानकारी में देना चाहूँगा। इसमें रहता है 5 ml में डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg की मात्रा में, फिनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड होगा 5 mg की मात्रा में, एंड क्लोरफेनाइन मिलिएट होगा 2 mg की मात्रा में। तो ये जो आपको यूजेस इसमें लिखा है, ड्राई कॉफ, कूल, सोर थ्रोट, ये तो यूज़ है ही इसका। लेकिन इसके ऊपर में भी और कुछ इसका यूज़ है, जैसे रिलीविंग कफ, थ्रोट इरिटेशन, स्नीजिंग, वाटरी आइज, रानी और स्टफ नोज, कोल्ड एंड एलर्जिटिक रिनिटिस, ये सब प्रॉब्लम में भी आप ये मेडिसिन ले सकते हो। तो ये जो इसमें कॉफ सॉल्यूशन, ये जो डी लिखा है, एक्चुअली डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड इसमें रहता है, इसीलिए इसमें डी लिखा हुआ है। ऐसा आपको मार्केट में दूसरा मेडिसिन भी मिलेगा जिसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड होगा, उसमें आपको डी लिखा मिलेगा आपको। तो ये एक असरदार मेडिसिन है, आप ये ले सकते हो। मैं ये रिकमेंड भी कर सकता हूँ आपको। इसका टेस्ट भी बुरा नहीं है, टेस्ट भी सही है। तो ये बहुत इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। और ये जो प्राइस का बारे में आपको मैंने बताया, तो इससे दूसरा जो प्रोडक्ट होता है, वो दूसरा प्रोडक्ट का प्राइस इससे जो ज़्यादा मैंने बताया, डबल जो बताया, तो उसमें होगा आप एक डिलीटास डी प्लस 100 ml का होता है। वो एबॉट हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड नाम का कंपनी बनाता है। उसका प्राइस है 126.44। कॉम्बिनेशन सेम है, क्लोरफेनामाइन मेलिएट 2 mg, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन 10 mg, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg एंड फेनाइलफ्राइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg की मात्रा में उस मेडिसिन में भी होगा। और एक है एस्कोरिल डी प्लस, वो एक शुगर फ्री है। उसको बनाता है ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स कंपनी बनाता है, और उसका कॉम्बिनेशन भी सेम है। 100 ml का जो प्रोडक्ट होता है, उसका प्राइस है 129। और एक है गिलिंगटस सिरप, वो भी 100 ml का होगा। तो उसको बनाता है फ्रैंको इंडिया फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड। तो उसमें होगा क्लोरफेनामाइन जो होता है वो 2.5 mg, एमोनियम होता है 60 mg, गुएफिसिन होगा 50 mg की मात्रा में, और डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन जो है वो होगा 5 mg की मात्रा में। वो भी एक सेम, इसका यूजेस भी सेम है। ये जो मैंने अभी आपको बताया, ये जो प्रोडक्ट, इस प्रोडक्ट का डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन वाला जो प्रोडक्ट मैंने बताया, इसका कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होता है, जैसे आपका ब्लड विजन, ड्राई माउथ, इचिंग, रैशेस, नोसिया, कॉन्स्टिपेशन, स्टमक पेन, ऐसे कुछ इसका साइड इफ़ेक्ट भी होगा। और सेम जो कॉम्बिनेशन है, सेम प्राइस का, और एक मैंने मेडिसिन के बारे में आपको बताना चाहूँगा, वो है कॉफ्टिका डी सिरप 100 ml का होगा। उसको बनाता है अल्माटिका फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड। उसका प्राइस भी 75 रुपीज़ है। अभी आइए इसकी डोज के बारे में भी हम कुछ जान लें। इसका स्टैंडर्ड डोज होता है 5 to 7 ml 2 to 3 टाइम्स पर डे, खासकर रात की सोने के
हाफ एन आवर पहले इसको लेना ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड्स, ये जो वीडियो मैंने आप लोग के सामने शेयर किया हूँ, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइए। अच्छा लगा तो मेरी इस वीडियो को आप एक लाइक ज़रूर दीजिए, क्योंकि उससे हम लोग को मोटिवेशन मिलता है। मैं हमेशा ऐसा इन्फॉर्मेशन वाला वीडियो यूट्यूब में शेयर करता हूँ, तो मेरे इस चैनल को आप काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, ताकि बाद में भी इसी तरह का इन्फॉर्मेशन वाला वीडियो आप लोग को मिलता रहे। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, थैंक यू।